देख पा रहे हैं, यहाँ पर देख पा रहे हैं हीरो मेस्ट्रो है और इसमें दिक्कत आ चुका है। तो ये दोस्तों हमारा परमानेंट कस्टमर है, ये काम इधर उधर नहीं कराता था, तो हम गांव गए थे एक हफ्ता के लिए। तो त्यौहार का टाइम था दोस्तों, उस टाइम जो है हमारा लड़का भी गया था, दुकान पूरा तरह से ऑफ था। 10 मैकेनिक के पास गया है, 10 तरह का इसको प्रॉब्लम आता है। कोई बोला सॉकर ख़राब है, कोई बोला रेसर ख़राब है, कोई बोला टी से प्रॉब्लम है। तो दोस्तों अलग अलग मैकेनिक अलग अलग तरह से बताया, तो ये बंदा जो है काम नहीं कराया। अभी हमारा आने के बाद ये जो है गाड़ी ला के दिया है, इस तरह का बोलता है इसको। तो दोस्तों इस तरह का जब दिक्कत आ जाता है तो थोड़ा सा टफ हो जाता है मैकेनिक को निकालना। यहाँ पर दिखा दें, इस तरह से इसको हम चेक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों इंसान चला के, मैकेनिक भाई लोग चलाते हैं, देखते हैं तो पकड़ में नहीं आता है कि प्रॉब्लम कहाँ है। प्रॉब्लम को समझना पड़ता है। तो यहाँ पर आप यहाँ पर गौर कीजिएगा, यहाँ पर हम गाड़ी को इस तरह साउंड सुनने में आ रहा होगा आपको। तो यहाँ पर इसका जो है यहाँ पर देखना है आपको, हम इसको चेक करके आपको बताएंगे। यहाँ पर तो जिस तरह से हम इसको झटका देंगे तो यहाँ पर साउंड कैसे है तो बताते हैं आपको। इस तरह देख पा रहे होंगे, इस तरह से इसको चेक करना है। तो दोस्तों पता नहीं चलता है क्योंकि इसमें जो है लोहा का बूथ होता है, टूटा टाइप का। यहाँ पर दिखा दें आपको, इस तरह से तो बारीकी से हम चेक करेंगे। यहाँ पर यहाँ पर दिख पा रहा है नॉर्मली ये हमारा हिलता नहीं, पर इसमें जब ताकत हम लगाते हैं और ऊपर तरह से तो ये हमारा हिलता है। तो यहाँ जो है 100% हमारा बूथ कटा हुआ है और यही हमारा साउंड कर रहा है। कस्टमर बहुत ज़्यादा परेशान है, गाड़ी उठाने पूरा कड़कड़ करने लगता है। तो ये पूरा तरह से दिक्कत में आ गया है, गाड़ी से पूरा चिड़चिड़ा गया है। तो इसका प्रॉब्लम हम सॉल्व करके देंगे। दोस्तों बूथ का 100% इशू है या नहीं वो आपको हम दिखाते हैं वीडियो में। तो यहाँ पर जो है इसको हम ओपन कर लेते हैं, ये ढक्कन को, और टायर को ओपन करते हैं और आपको बताते हैं प्रॉब्लम किस जगह है। तो फटाफट इसको हम ओपन कर लेते हैं। इसको ओपन कर चुके हैं और एक्सल को बाहर ले लेंगे। यहाँ पर दिखा दें, लाइव दिखाएंगे दोस्तों। तो यहाँ पर ये ढक्कन देख पा रहे हैं, एक स्क्रू खुला, एक जो है पूरा तरह से डैमेज कर दिया है भाई लोग ने, खुलने का नाम ही नहीं है। तो इस तरह से हम काम कर लेंगे। यहाँ पर जो है एक्सल को ऊपर तरह से निकाल, इस तरह का दिक्कत आता है। तो भाई छोटा छोटा प्रॉब्लम ऐसा ऐसा आ जाता है कि हमारा मैकेनिक भाई लोग भी बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। यहाँ पर बता दें, इस तरह से हम निकाल लेंगे टायर को। इस तरह से निकाल चुके हैं और यहाँ पर आपको लाइव बताएंगे दोस्तों। इस जगह पे अभी यहाँ आपको ध्यान देना है। ये देख पा रहे हैं पूरा तरह से ये बूथ जो है कटा हुआ है। तो ये हिलेगा किस तरह से, जब यहाँ पर जो पोजीशन में रहता है वहाँ पर ला के चेक करना। यहाँ नीचे से इस तरह चेक कीजिएगा तो ये ज़रा सा भी हिलेगा नहीं। तो आप क्या समझिएगा, बूथ हमारा सही है। ऐसा नहीं दोस्तों, ये जिस पोजीशन में रहता है, जैसे इस जगह पे रहता है, ये सौकर के इस जगह पे रहता है, यही दौरान ये खेलते रहता है ऊपर नीचे। तो यहीं पर आपको चेक करना है इस तरह से। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं पूरा तरह से ये दोस्तों ये बूथ कटने के बाद जो है अंदर पीतल का बूथ होता है और साउंड करता है। ये साइड का दिखा दूँ आपको, यहाँ पर ये देख पा रहे हो ये बहुत ज़्यादा कटा हुआ है, तो इसी का आवाज़ आता है दोस्तों। तो हमारा भाई लोग बहुत परेशान हो जाते हैं, चेक करते हैं तो समझ में नहीं आता है कि हमारा बूथ कटा है नहीं कटा। तो चेक करने का भी तरीका होता है। और नॉर्मल जो झूला वाला जिस तरह से है, तो हमारा स्कूटी में, एक्टिवा में भी है, उसमें जो है प्लास्टिक का बूथ आता है, इसमें लोहा का बूथ रहेगा। तो बूथ अलग अलग रहता है दोस्तों, तो साउंड में भी डिफरेंट होता है। तो इसको जो है ओपन कर लेंगे और आपको बताएंगे लाइव कि इसका जो बूथ है किस तरह से कटा हुआ है। तो यहाँ पर दिख पा रहा होगा, ये हमारा कवर को हम निकाल लेंगे। यहाँ इस तरह से 2 कवर होता है पतरा का, यहाँ पर इसको हम बाहर ले लेते हैं इस तरह। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं पूरा तरह से जंग लग चुका था और ये निकलने का बहुत दिक्कत से निकला है। यहाँ पर दिखा दें आपको, देख पा रहे हैं पूरा तरह से ये पकड़ लिया है। और दोस्तों किसी मैकेनिक ने इसको बोल दिया है कि इसको नया बूथ डाला हुआ है, तो नया नहीं है। तो 100% यहाँ से इशू है, साउंड कर रहा है। क्योंकि दोस्तों मैकेनिक वही होता है जो प्रॉब्लम को बाहर कर दे और जो परेशानी है उससे मोखला हो जाए। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं बूथ जो है पूरा तरह से कट चुका है। ये साइड में आपको दिख पा रहा होगा यहाँ पर, तो ये चारों ओर कटा हुआ है। आपको दिखाएंगे कैमरा में, शायद आपको दिख पा रहा होगा यहाँ पर। ये साइड भी कटा हुआ है और पीछे के साइड भी कटा है, नीचे के साइड भी और ऊपर के साइड, चारों दिशा में ये कट चुका है। और यहाँ बोल्ट का हालत दिखा दे, ये बोल्ट देख पा रहे होंगे पूरा तरह से ये कट चुका है।
दिख पा रहा हो दोस्तों, यहाँ से जो बोल्ट है हमारा, जो बूस्ट यहाँ पर खेलता है, ये जो है पूरा तरह से एकदम डैमेज हो चुका है, देख पा रहे हैं। और यहाँ पर इस बोल्ट को अंदर इंटर करेंगे यहाँ पर और आपको बताएंगे, देख पा रहे हैं इस तरह से। तो दोस्तों 100% साउंड करना ही करना है, क्योंकि ये झूला वाला जो सिस्टम है इसमें ध्यान देना पड़ता है। तो इसमें जो है हम नया बूस्ट डालेंगे दोनों। तो यहाँ पर बूस्ट भी ला के हम रखे हुए हैं, तो नया बूस्ट डालेंगे और एक ही मतलब सिंगल इसको हम करके दिखाएंगे आपको दोस्तों, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है। और इधर का भी पूरा तरह से ढाक है, देख पा रहे हैं। तो इसका सारा बूस्ट हम नया डालेंगे, यहाँ का बूस्ट ठोकेंगे और आगे का ग्रीन बूस्ट वो भी लगाएंगे। तो इसको हम निकाल लेते हैं, किस तरह से निकालना है वो हम आपको बताते हैं। तो दोस्तों इसको हम चेंज करके बताएंगे और एक ही हम चेंज करके बताएंगे आपको, क्योंकि दूसरा वाला जो है ये भी पूरा तरह से कटा हुआ है, तो सारा बूस्ट चेंज होगा। ये दोनों का पीछे बूस्ट और ये ग्रीन बूस्ट सारा चेंज करेंगे। तो इसको बता दें दोस्तों किस तरह से निकालना है। ये बूस्ट अलग अलग होता है और बीच का जो बूस्ट है वो सिंगल रहता है। तो इस तरह से यहाँ पर बूस्ट को हम निकालेंगे, इस तरह से देख पा रहे हैं। इस तरह से रट लेंगे और यहाँ पर प्रेस करेंगे। तो यहाँ पर देख पा रहा होगा ये हमारा बूस्ट निकल रहा है। तो पूरा तरह से जंग लग चुका है, काफ़ी दिन से चल रहा है। तो यहाँ पर इसको जो है प्रॉपर तरह से निकाल लेंगे, देख पा रहे होंगे ये हमारा निकल रहा है। यहाँ पर थोड़ा सा इसको इस तरह से हाइट में रखेंगे और पूरा तरह से निकाल लेंगे। तो ये बूस हमारा निकल चुका है, देख पा रहे होंगे। और ये दो बूस है, ये दोनों बूस को इस तरह से निकालना है। इस तरह से रड जो है ये कोना है जो इसमें लगाएंगे बूस के अंदर और इसको आराम आराम से यहाँ प्रेस करेंगे। देख पा रहा है दूसरा वाला भी हमारा निकल चुका है। तो बूस कट चुका है दोस्तों और इसमें नया बूस यूज करेंगे। यहाँ पर प्रॉपर तरह से हम साफ़ कर लेंगे दोनों साइड। तो इसको बराबर से जितना भी कचरा है, ये जंग है, प्रॉपर साफ़ कर देना है, क्योंकि हमारा बूस जो है सही तरीक़ा से बचना चाहिए। तो इस तरह से पूरा क्लीनिंग कर देंगे इसको, कचरा मट्टी जो भी है सारा निकल जाएगा। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं इस तरह से हमारा साफ़ हो चुका है। और ये है हमारा बूस। तो दोस्तों इसका रेट है जो मिट चुका है यहाँ पर। तो ये 220-30 में आ जाता है जो बूस है हमारा। तो इसको ओपन कर लेते हैं यहाँ पर, इस तरह से इसको फाड़ लेंगे और यहाँ पर इस तरह से इसको बूस होता है। यहाँ पर देख पा रहे हैं कंप्लीट बूस है बोल्ट के साथ। इसका बोल्ट भी पूरा तरह से कट चुका है, पूरा तरह से डैमेज हो चुका है। तो सारा कंप्लीट लगाना चाहिए दोस्तों, कभी भी इसको ना आए। यहाँ पर जो है इसको हम ओपन करेंगे और इसको लगाना कोई टफ नहीं दोस्तों, ये आराम के साथ लग जाता है। और यहाँ पर बता दें आपको, इस तरह से हम इसको रखेंगे यहाँ दोस्तों और इसको आराम से। तो यहाँ पर ये बढ़ चुका है, इसको आराम आराम से मारना है, क्योंकि ये हिस्सा जो है ख़राब नहीं होना चाहिए बाहर वाला। फिर पलटी करेंगे इसको इस तरह से, दूसरा वाला इधर से इसको ठोक लेंगे। बैठ चुका है, देख पा रहे हैं। उसके बाद जो है ये हमारा बूस है, ये बूस को इसके अंदर इस तरह से अटैच कर देंगे, फिर आराम के साथ रहेगा। तो देख पा रहे हैं ये प्रॉपर तरह से हमारा हो चुका है। और इसके बाद इधर का जो कैप है इस तरह से लगा देंगे और दूसरा वाला है इधर से लगा देंगे। तो ये ओरिंग रहता है दोस्तों, ओरिंग के अंदर ये अटैच रहता है इस तरह से इसको। और ये हमारा बोल्ट है, देख पा रहे हैं। तो यहाँ पर जो है आराम के साथ इसको हम लगा देंगे इस तरह से। तो कोई दिक्कत नहीं रहता है दोस्तों, एकदम आराम से काम होता है। तो यहाँ पर जो है हमारा अंदर जा चुका है, इस तरह से बोल्ट को लगा लेंगे। और यहाँ पर दोस्तों कंपनी एक वाशर देता है, स्प्रिंग वाशर, इसको यूज करना ना भूलें, क्योंकि इसका बहुत बड़ा रोल है। ये वाशर को छोटा मत समझिए, क्योंकि ये जो है टाइट वही हिसाब से करना पड़ता है। ये ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा टाइट करने के बाद जो है ये पकड़ने लगता है तो हमारा गाड़ी जो है पटकने का इशू हो जाता है। तो इस तरह से वाशर को हम लगाएंगे यहाँ पर और इसको टाइट करेंगे, यहाँ पर टाइट करेंगे। कितना टाइट करना है वो भी हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर जो है इस तरह से पाना से पकड़ लेंगे हम यहाँ पर, और 13 नंबर पाना से यहाँ पर हम इसको टाइट करेंगे।
इस तरह से इसको टाइट करेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं प्रॉपर तरह से हम टाइट भी नहीं किए हैं और ये हमारा प्रॉपर तरह जरा सा भी इसमें पले नहीं। यहाँ पर दिखा दे आपको, जरा सा भी नहीं। तो हम कितना टाइट करेंगे इसको, ये हमारा खेलना चाहिए उतना टाइट करना है, तो ज़्यादा टाइट भी नहीं करना है यहाँ पर। तो देख पा रहे हैं पूरा तरह से टाइट हो चुका है, इसको थोड़ा सा लूज करेंगे तो ये हमारा प्रॉपर तरह से खेल रहा है। देख पा रहे हैं हल्का सा टाइट करेंगे तो यहाँ पर देख पा रहे हैं ये हमारा प्रॉपर तरह से वर्क कर रहा है। ज़्यादा लूज भी नहीं होना चाहिए, टाइट भी नहीं होना चाहिए। तो ये प्रॉपर तरह से वर्क कर रहा है, कोई तरह का इसमें पले नहीं। तो दोस्तों ये वाशर का सीन क्या है, अगर ये वाशर हम इसमें नहीं देंगे, डायरेक्टली नट लगाएंगे तो ये नट है जो लूज रहेगा तो ये जो है डायरेक्ट खुल के निकल जाएगा। और स्प्रिंग जो है ये टेंशन बना के रखता है, ये लूज भी रहेगा तो इसको खुलने नहीं देता है। तो ये दोस्तों हमको कंप्लीट ये फिट हो चुका है। और ये साइड का ओपन करते हैं। My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid. तो यहाँ पर जो है ये साइड वाला भी हम प्रॉपर तरह से इसको एडजस्ट कर दिए, टाइट कर लिए। दोस्तों ये दोनों बूस हमारा लग चुका है, इसमें कोई तरह का इशू नहीं है, ज़रा सा पले नहीं। और ये जो है हमारा ग्रीन बूस यहाँ पर लगेगा। तो दोस्तों ये लगाना कोई टफ नहीं है, आराम के साथ लग जाता है, हाथी से निकल जाता है आराम से। यहाँ पर देख पा रहे हैं और इसको आराम से लगा दें, इस तरह से साफ करके इसको लगा लेना। यहाँ पर देख पा रहे हैं ग्रीन बूस है तो इसको भी हम लगा दें। इस तरह से दोस्तों इसको तो थोड़ा सा इसमें ग्रीस यूज करना पड़ेगा अपने को, क्योंकि ये रबड़ का रहता है। ये हमारा ग्रीन बूस और इसको लगाएंगे, इसको लगाना कोई तरह का दिक्कत नहीं, आराम से ये लग जाएगा। दोनों साइड से लगा लेना है। और ये बूस को जो है हल्का सा इसमें हल्का सा मामूली सा ग्रीस यूज करना है, क्योंकि जो है आराम से अपना जगह में चला जाए। जो अलग अलग हिस्सा में रहता है, इसीलिए इसको जो है थोड़ा सा ग्रीस को यूज करना पड़ता है। देख पा रहे हैं ग्रीस डालने के बाद ये आराम से बैठ जाता है। सेम प्रोसेस है दोस्तों, घर का भी हम लगा लेते हैं और टायर सारा लगा के आगे का आपको बताते हैं। यहाँ पर जो है सारा बूस लग चुका है, हमारा कंप्लीट तरह से हो चुका है, कोई तरह का इसमें इशू नहीं रहा। यहाँ पर हम चेक करके बताएंगे आपको, थोड़ा सा हिला के बताएंगे। देख पा रहे हैं कोई तरह का इसमें साउंड नहीं है, देख पा रहा होगा जरा सा भी साउंड नहीं है, एकदम स्मूथ हो गया है। तो दोस्तों इसको चला के भी चेक किया जाएगा। तो यहाँ पर जो है इसको चला के चेक कर दिया गया है, एकदम परफेक्ट तरह से है, कोई तरह का आगे साउंड नहीं। दोस्तों प्रॉपर तरह से हमारा फाइनली काम हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से टेक्निकल वीडियो हम डालते रहते हैं अपने चैनल में। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारा बेल आइकन को ऑन करो, ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुंचते रहे। तो आज तक की वीडियो यहीं करते हैं एंड।